हेलो दोस्तों, मैंने अभी एक एप्पल आईफोन 8 प्लस ख़रीदा है। ये देख सकते हैं आप। और मेरे पास एक एंड्रॉयड फ़ोन है जो मैं यूज़ करता था, तो मैंने सोचा है आईफोन ख़रीदूँ। आजकल मार्केट में हर कोई ख़रीद रहा है, तो मैंने भी ख़रीदा। बहुत एक्सपेंसिव मोबाइल है। मैंने जब एक ख़रीद के लाया घर पे, तो उसके बाद प्रॉब्लम ये आ रही थी कि जैसे मैं कॉल कर रहा था अपने नंबर से, चाहे मेरे को कोई दोस्त कॉल कर रहे थे, तो मेरे को पता नहीं चल रहा था। क्योंकि इसमें क्या हो रहा था कि सिर्फ आप देख सकते हैं कि रिंग नहीं बज रही है, सिर्फ वाइब्रेट हो रही है। तो इसका सॉल्यूशन मेरे को समझ में नहीं आ रहा था। मैं सेटिंग्स में गया, वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज जो भी था मैंने करके दिखाया पूरा, लेकिन वो उसका सॉल्यूशन मेरे को नहीं मिला। फाइनली मैंने बहुत R&D की, फिर मेरे को पता चला यहाँ से कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वॉल्यूम्स की बटन है, और यहाँ पे एक छोटा सा बटन दिया हुआ है जो अभी आपको हल्का लाइट ऑरेंज दिख रहा होगा। अगर इसको मैं ऑन कर देता हूँ तो ये साइलेंट मोड में नहीं रहता है और ये रिंगिंग मोड में आ जाता है। तो अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ये कैसे काम कर रहा है। तो अभी फिर से मैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन से मैं अपने आईफोन में कॉल कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि जैसे अभी क्या है कि मैंने कॉल किया और ये रिंग बज रहा है। तो ये वीडियो शेयर करना मैं इसलिए चाह रहा था कि मेरे जितने फ्रेंड्स हैं जो न्यू यूज़र्स हैं, आईफोन वाले हैं, उनके लिए मतलब बहुत हेल्पफुल हो। क्योंकि ऑब्वियसली ये इतनी एक्सपेंसिव मोबाइल है, अगर कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो लोगों को बड़ा झटका लगता है। तो मैं नहीं चाहता कि झटका लगे। आप इसको अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। इसमें मैंने बता दिया कि यहाँ पे इसका वो मार्क है जिसको आपको ऑन करना पड़ेगा। सो यही इन्फॉर्मेशन मेरे को शेयर करनी थी आप लोगों से। थैंक यू गाइस, आई होप यू लाइक इट। एंड जितने भी न्यू यूज़र्स हैं आईफोन वाले, सो उनके लिए बहुत हेल्पफुल हो। थैंक यू वंस अगेन।